अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ओपीडी में जो सबसे ज़्यादा मर्ज़ के साथ बच्चा हमारे पास आता है, वो होता है खांसी। इस वीडियो के ज़रिए आपको घर में खांसी दूर करने के ऐसे नुस्खे मैं बताऊँगी, जिन पर अमल करके आप बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर हिना बेग। वीडियो पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सब खांसियों का इलाज ज़रूरी नहीं है। जी हाँ, ये बात सुनकर आपको बहुत अजीब-सा लगेगा, लेकिन ऐसा ही है। खांसी के घरेलू नुस्खे बताने से पहले हम ये जानते हैं कि आखिर हमें खांसी आती क्यों है। हमारे जिस्म में अल्लाह ताला की तरफ से एक निज़ाम है। हमारी जो हवा की नाली है, वहाँ पर कुछ रिसेप्टर्स मौजूद होते हैं, जिन्हें हम कहते हैं कफ रिसेप्टर्स, यानी खांसी करवाने के रिसेप्टर्स, जिनको आप दरवाजे भी कह सकते हैं। खांसी की नली के वो रिसेप्टर्स कब एक्टिव होते हैं? जब आपको कोई वायरल इन्फेक्शन हो, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, कोई एलर्जिक रिएक्शन हो, या कोई खाने की चीज़ सांस के नली में चली जाए, यानी फॉरेन बॉडी कोई एंटर हो जाए। इसके नतीजे में बॉडी रेशा बनाती है। वो रेशा अगर बहुत ज़्यादा जमा होना शुरू हो जाए और वो कफ रिसेप्टर्स को एक्टिव कर ले, तो उस केस में हम खांसते हैं। ये हो गया बेसिक मैकेनिज़्म हमारे खांसने का। ये एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज़्म है, जो कि आपके फेफड़ों में कोई भी चीज़ जाने से बचाता है। नेक्स्ट सवाल जो ज़्यादा कॉमन है, वो ये है कि रात को ही खांसी क्यों ज़्यादा आती है? इसमें थोड़ी-सी फिज़िक्स समझने की ज़रूरत है। आप जब रात को लेटते हैं, तो आपकी पोज़ीशन, पोस्चर इस तरीके का होता है। इस तरीके से लेटने की वजह से जितना भी रेशा आपकी नाक के ज़रिए बन रहा है, वो सब का सब आपके थ्रोट यानी हलक में जमा होना शुरू हो जाता है, जहाँ पे खाँसी के रिसेप्टर्स सबसे ज़्यादा मौजूद होते हैं। इसके नतीजे में सबसे ज़्यादा आपको खाँसी आना शुरू हो जाती है, और वो बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है रात में। चलिए अब हम चलते हैं कि घर के वो कौन से नुस्खे हैं जिस पर अमल करके आप बच्चों की खाँसी को दूर कर सकते हैं। घरेलू नुस्खों को मैं 3 हिस्सों में डिवाइड करूँगी। वो बच्चे जो अभी साल से छोटे हैं, वो बच्चे जो साल से बड़े हैं, और वो बच्चे जो 4 साल तक की उम्र के हैं या उससे भी बड़े हैं। पहले हम बात कर लेते हैं 1 साल से छोटी उम्र के बच्चों के बारे में। देखिए, एक बड़ी अफ़सोस की बात ये है कि जो साल से छोटी उम्र का बच्चा होता है, उसको हम ओवर द काउंटर मेडिसिन, यानी खुद से जाके मेडिसिन खरीद के नहीं दे सकते। तो उसके लिए सबसे पहली चीज़ मैं आपको रिकमेंड करूँगी, वो होते हैं सेलिन ड्रॉप्स। यहाँ पर नेज़लाइन ड्रॉप्स या किसी और नाम से भी मिलते हैं। ये नेज़लाइन ड्रॉप्स जो होती हैं, ये आप बच्चों को ज़रूरत के हिसाब से उनकी नाक में इनको 2 ड्रॉप्स या 1 ड्रॉप करके डाल सकते हैं। बच्चे अपनी नाक खुद से ब्लो नहीं कर सकते, छिनक नहीं सकते। इस वजह से हमें उन्हें खुद उनकी नाक को साफ़ करना पड़ता है, या उनके रेशे को नाक के ज़रिए निकालना होता है। ये 2-2 ड्रॉप्स आप बच्चों की नोज़ में डाल सकते हैं। उसके बाद आप कॉटन की मदद से उसे साफ़ कर सकते हैं। इसके अलावा एक और चीज़ जो है, वो है सक्शन, सक्शन बल्ब्स। 2 तरीके के सक्शन बल्ब्स होते हैं। एक ये वाला सक्शन बल्ब होता है, इसको आप ऐसे ओपन करते हैं और बच्चे की नोज़ में इसको एंटर करते हैं। इसकी मदद से भी आप बच्चे को जब नाक में इसको डालें और उसको प्रेस करें, और उसके बाद उसको यूँ कर लीजिए। फिर प्रेस करें और उसके बाद यूँ कर लीजिए। इस केस में बच्चे का बहुत सा रेशा क्लियर हो जाता है। थर्ड चीज़ इसके बारे में बात करूँगी, जो सबसे ज़्यादा काम आती है, वो हमारे पास हैं ये वाले सक्शन बल्ब्स। ये सक्शन बल्ब्स का तरीक़ाकार ये होता है कि आप ये वाला पार्ट जो है बच्चे की नाक में डालेंगे, और ये वाला हिस्सा अपने मुँह में रखेंगे। इससे आप उसको सक करेंगे, यानी चूसेंगे अपनी तरफ। ऐसे करने से बच्चे का जो रेशा होगा नाक का, वो सब इस पाइप के ज़रिए से निकल के इस बल्ब में आके जमा होना शुरू हो जाएगा, आपके मुँह में नहीं आएगा। तो इसकी मदद से भी बहुत सा रेशा बच्चों का क्लियर हो जाता है, बहुत कारआमद है। लेकिन इसकी नीड ज़्यादा नहीं पड़ती है। आप नेज़लाइन ड्रॉप्स भी यूज़ करेंगे, तो उससे भी काफ़ी हद तक मामलात ठीक हो जाते हैं। जो नाक बंद हो जाती है बच्चों की, अक्सर सुबह सो के उठते ही हैं जैसे, तो उस केस में भी नेज़लाइन ड्रॉप्स बहुत हेल्पफुल रहते हैं। अब बात करते हैं कि कब-कब आप नेज़लाइन ड्रॉप्स दे सकते हैं बच्चों को। आप बच्चों को नेज़लाइन ड्रॉप्स फीडिंग कराने से पहले दीजिए, क्योंकि बच्चा दूध नहीं पीता नाक बंद होने की वजह से। आप उसे दूध पिलाने से पहले नेज़लाइन ड्रॉप्स दीजिए। दूसरी चीज़ कब? जब आपको लगे कि बच्चा जब सो के उठा है तो उसकी नाक बंद है। उस केस में सुबह आप उसको, या जब भी वो सो के उठे जिस टाइम पे भी, आप उसको 2-2 ड्रॉप्स नाक में दे सकते हैं। अगली चीज़ जो मैं छोटे बच्चों के लिए रिकमेंड करूँगी, वो होती है बेबी चेस्ट रब। ये विक्स नहीं है। क्लिनिकल स्टडीज़ में ये वाली बात है कि जो विक्स होती है, उसमें जो कंपोनेंट है मेंथॉल एंड कैम्फर, ये 2 कंपोनेंट्स बच्चे की एयरवे को नुकसान पहुँचाने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। जो चेस्ट रब है, बेबी चेस्ट रब, इसके कंपोनेंट्स में, जो इसके इंग्रीडिएंट्स हैं, उसमें कैम्फर एंड मेंथॉल मौजूद नहीं होता है। ये स्पेसिफिकली छोटे बच्चों के लिए बनाई जाती है, कि जब आप उनके चेस्ट पे, उनके सीने पे, उनकी कमर में उसको रब करें, तो वो कंपोनेंट्स उनके स्किन से उनके जिस्म में दाखिल ना हो, और इस तरीके से सांस की नली को नुकसान ना पहुंचाएं। बेबी चेस्ट रब एक बहुत
कारामद चीज़ है। क्लिनिकल स्टडीज़ से ये बात साबित है कि इससे बच्चों का सीना जो जकड़ा हुआ होता है, वो 1 दिन के इस्तेमाल से भी बहुत फ़र्क महसूस होता है, खाँसी में बहुत कमी आती है। एक इम्पॉर्टेंट बात जो मैं चेस्ट रब से रिलेटेड आपको बताऊँगी वो ये कि अगर आपके बच्चे की स्किन सेंसिटिव है, तो आप अपने पीडियाट्रिशियन से ज़रूर राब्ता करें और उसके बाद आप इसको इस्तेमाल करें, अदरवाइज़ आप यूज़ ना कीजिए। चेस्ट रब आप बच्चे को रात को सोने से पहले अप्लाई करें ताकि वो पूरी रात जब सोए तो ज़्यादा से ज़्यादा एब्ज़ॉर्प्शन हो और बच्चे को इससे आराम मिले। नेक्स्ट होम रेमेडी जो हमारे पास है वो है स्टीम शावर। बाथरूम में आप शावर खोल दीजिए तेज़ गर्म और दरवाज़ा वॉशरूम का बंद कर दीजिए। 5 से 10 मिनट तक के लिए आप शावर को बहने दीजिए, उससे जो भाप निकलेगी पूरा वॉशरूम गर्म हो जाएगा और उसमें भाप आ जाएगी। तब आप वहाँ पे बच्चे को लेके आप खड़े हो जाइए, शावर के नीचे खड़े नहीं होना, आपने कहीं साइड पे खड़े रहना है। उससे जो भाप आएगी वो बच्चा लेगा और उससे उसका कंजेशन जो सीना जकड़ा हुआ है, उससे रिलीफ़ होने में बहुत आसानी होगी और बच्चे को खाँसी आके वो उसका रेशा सारा बाहर निकलेगा। जो रेशा जम जाता है, वो सारा रेशा इस तरीके से बाहर निकलेगा। मैक्सिमम आपने 10 से 15 मिनट गुज़ारने हैं उस भाप में, उससे ज़्यादा आपने वहाँ पे नहीं रहना है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं 1 साल से बड़ी उम्र के बच्चों के लिए। देखिए 1 साल से बड़ी उम्र के लिए जो सबसे बेहतरीन घर का नुस्खा है वो है शहद, हनी। हनी कुदरत की तरफ से एक नेचुरल कफ मेडिसिन है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। रोज़ाना आधा या 1 चाय का चम्मच आप बच्चे को दे सकते हैं दिन में 1 से 2 मरतबा। अब यहाँ पे लोग सवाल करते हैं कि 1 साल से कम उम्र के बच्चे को शहद अलाउ नहीं है, लेकिन 1 साल से बड़ी उम्र के बच्चे को एकदम शहद क्यों अलाउ हो गया? इसका जवाब मैं आपको ये देती हूँ कि देखिए अब छोटे बच्चे का जो निज़ाम हाज़मा डाइजेस्टिव सिस्टम है वो बहुत इमैच्योर होता है, वो ताकतवर नहीं होता है। शहद के अंदर एक टॉक्सिन पाया जाता है जिसे कहते हैं बोtulinum टॉक्सिन। ये बोtulinum टॉक्सिन बच्चों के न्यूरोलॉजिकल कंडीशन को ख़राब कर सकता है, जिसकी वजह से शहद अलाउड नहीं होता। इस शहद में जो बोटुलिनम टॉक्सिन पाया जाता है, 1 साल से बड़ी उम्र का बच्चा इसको हज़म कर सकता है, इसको ख़त्म कर सकता है। इस वजह से ये 1 साल से बड़ी उम्र के बच्चे को रिकमेंडेड है। लेकिन जो बच्चे 1 साल से छोटी उम्र के होते हैं, वो ये नहीं हज़म कर सकते, उन्हें नुकसान पहुँच सकता है। क्लिनिकल स्टडीज़ हैं कि इस तरीके के केसेज़ रिपोर्ट हुए हैं कि जिसमें बच्चे को बोटुलिनिज़्म हुआ है। ऐसा नहीं है कि आप बच्चे को शहद दें और उसे फ़ौरन से इस तरीके की न्यूरोलॉजिकल कंडीशन डेवलप हो जाए। ऐसा हो सकता है, रिस्क है। तो आप चांस क्यों ले रहे हैं इस तरीके का? ज़्यादा बेहतर है कि आप 1 साल से छोटी उम्र के बच्चे को शहद ना दीजिए। कुछ क्लिनिकल स्टडीज़ हैं जिनमें कंपैरिज़न किया गया है डेक्स्ट्रोमिथोफैन का शहद के साथ। डेक्स्ट्रोमिथोफैन बेसिकली आपकी खाँसी को कम करता है। ये एक मेडिसिन है, एक सिरप के तौर पे यूज़ होता है। क्लिनिकल स्टडीज़ ये बताती हैं कि जो बच्चे शहद इस्तेमाल कर रहे थे और जो बच्चे डेक्स्ट्रोमिथोफैन इस्तेमाल कर रहे थे, ज़्यादा जल्दी कम टाइम में वो बच्चे ठीक हुए जो शहद का इस्तेमाल कर रहे थे। उन बच्चों के सिम्पटम्स भी जल्दी-जल्दी इम्प्रूव हुए, ज़्यादा बेहतर उन्होंने फ़ील किया, ज़्यादा जल्दी कंजेशन उनका दूर हुआ। लिहाज़ा शहद एक बहुत इम्पोर्टेंट नेचुरल कफ मेडिसिन है। डेक्स्ट्रोमिथोफैन बेसिकली होता क्या है, ये हमारे ब्रेन में जो कफ रिफ्लेक्स के रिसेप्टर्स मौजूद हैं, उसको एक्टिव करता है जिसके नतीजे में हमारी सांस की नली में मौजूद हाइपर एक्टिव कफ रिसेप्टर्स जो हुए हुए हैं उन्हें वो सप्रेस कर देगा, उन्हें वो डिक्रीज कर देगा, जिसके नतीजे में बच्चे की खांसी रुक जाती है। डेक्स्ट्रोमिथोफैन का बेसिकली ये फंक्शन होता है। लेकिन जब हमने शहद और डेक्स्ट्रोमिथोफैन का कंपैरिजन किया क्लिनिकल स्टडीज में, तो हमने ये चीज़ पाई कि हनी ज़्यादा अच्छा है एज़ कम्पेयर टू डेक्स्ट्रोमिथोफैन। नेक्स्ट होम रेमेडी जो 1 साल से बड़ी उम्र के बच्चों के लिए वो है हल्दी का दूध। हल्दी का दूध, आप 1 ग्लास दूध में जितना गर्म बच्चा दूध चाहता है पीना, उसमें आप 1 चुटकी 2 चुटकी हल्दी डालिए और उसे मिला के बच्चे को दिन में 2 मरतबा ज़रूर पिलाइए। ऐसे करने से उसकी खाँसी में बहुत फ़र्क आएगा। अगर आपका बच्चा हल्दी हज़म नहीं कर पाता, तो आप उसके अंदर काली मिर्च ऐड कीजिए। काली मिर्च ऐड करने से निज़ाम हाज़मा बेहतर तौर पे हल्दी को एब्ज़ॉर्ब कर सकता है। अब हम बात करेंगे कि हमें डॉक्टर के पास जाने की कब ज़रूरत पेश आती है। सबसे पहली बात तो ये है कि देखिए अगर आप अपने बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा कंसर्न हैं, बहुत फ़िक्रमंद हैं, तो आप उस केस में ज़रूर जाइए। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपके बच्चे को मुसलसल खाँसी है और साथ में बुखार भी है और ये 5 दिन से हो रहा है, यानी बुखार और खाँसी मिला के 5 दिन हो चुके हैं, उस केस में आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है। थर्ड इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आपका बच्चा सही तरीके से खुल के साँस नहीं ले पा रहा, उस केस में आपको डॉक्टर के पास जाना है। इसमें आपको 5 दिन के लिए इंतज़ार नहीं करना, आपने फ़ौरन ही उसे लेके जाना है। चौथी चीज़ ये कि आप देख रहे हैं कि बच्चे को बुखार भी है खाँसी के साथ-साथ, लेकिन वो एक्टिव है, मूव कर रहा है, नॉर्मल एक्टिविटीज़ परफ़ॉर्म कर रहा है, तो आप उसको मॉनिटर कीजिए। डॉक्टर के पास लेकर अभी मत जाइए।
आप देख रहे हैं कि बच्चे को गाढ़े हरे रंग का रेशा आ रहा है और उससे 10 दिन हो चुके हैं, उसके बाद आपको डॉक्टर के पास इसको लेके जाना चाहिए। या आप देख रहे हैं कि बच्चे को ग्रीन कलर का रेशा आता है और वो बुखार के साथ आ रहा है और इससे 3 दिन हो चुके हैं, उस केस में आपको डॉक्टर के पास तो ये थे वो घरेलू नुस्खे जिन पर अमल करके आप बच्चों की खांसी को कम कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलिएगा। शुक्रिया।